بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى صدق اللہ مولانا العظیم. سامعین محترم, آج کی گفتگو کا آغاز سورہ النازعات کی آیت نمبر 15 سے کیا جا رہا ہے, جس میں رب ذوالجلال اپنے ایک برگزیدہ نبی جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ بہت ہی مختصر انداز میں کر رہے ہیں اور ان کی بات بیان کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے تمام امتیوں کو تعلیم دی جا رہی ہے, اور یہ تعلیم قیامت تک ہم سب کے لیے کارگر ہوگی. اس لیے کہ قرآن حکیم میں جتنے بھی کردار بیان کیے گئے ہیں, وہ کردار اچھے ہوں یا برے, وہ سب کے سب ہماری نصیحت اور ہماری زندگی کو سنوارنے کے لیے بیان کیے گئے. وہ محض تاریخ کا ایک حصہ نہیں ہے کہ جنہیں کسی تاریخی واقعے کے طور پر کہانی کے انداز میں بیان کر دیا جائے, بلکہ ہر واقعہ آنے والے وقتوں میں رہنمائی کا باعث بنتا ہے, اور ہر کردار اپنے اپنے زمانے میں پائے جانے والے مختلف کرداروں کو جانچنے کے لیے ایک پیمانے کے طور پر پیش کیا گیا ہے. آج کی نایات میں جناب موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ ایک ایسے اچھوتے انداز میں کیا گیا کہ اس سے پہلے والی آیات میں اللہ نے اپنے فرشتوں کا تذکرہ کیا اور اپنی کائنات میں اللہ کے حکم پر وہ کس طرح نظام کائنات چلا رہے ہیں ان کا تذکرہ کیا, اور پھر ان لوگوں کی بات کی جو قیامت اور آخرت اور حساب کتاب کا انکار کرنے والے تھے, موت کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کے منکر تھے, ان کا ذکر کیا کہ ان میں سے یہ کہا گیا کہ جب ہم بوسیدہ پرانی ہڈیاں بن جائیں گے تو کیا ہمیں پھر دوبارہ اٹھایا جائے گا. یہ تذکرہ کرنے کے بعد جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. اللہ نے اپنے رسول کو مخاطب کرتے ہوئے کہا, هل اتاک حدیث موسیٰ, اے نبی کیا آپ کو موسیٰ علیہ السلام کی بات یاد ہے, آپ تک موسیٰ علیہ السلام کی خبر پہنچی ہے. اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا, جب موسیٰ علیہ السلام اپنے واپسی کے سفر پہ طوا کی مقدس وادی میں پہنچے تھے, اور وہاں اللہ رب العزت نے انہیں پکار کے اپنی وحی سے نوازا تھا. کیا تمہیں اس واقعے کا پتہ ہے؟ اور طوا کی مقدس وادی میں جب اللہ رب العزت نے اپنے نبی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا تعارف کروایا اور پھر انہیں ایک معجزہ عطا کیا اور پھر ان کے ذمے ایک مشن لگایا, اور وہ مشن یہ تھا, اذهب الى فرعون انه طغى, جاؤ اے موسیٰ فرعون کی طرف کیونکہ وہ بغاوت کے راستے پہ چل رہا ہے. جناب موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی طرف بھیجنے کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ فرعون
एक सरबरा है, अपनी कौम और अपने इलाके का ज़िम्मेदार है, और कौम के ज़िम्मेदारान और इलाके के सरबराहान वही अपनी मुल्क को मिल्लत के हवाले से अच्छे या बुरे फ़ैसले करते हैं। और असहाब इख्तदार और सरबराहान ममलकत और कायदीन कौम की तरफ से अगर अच्छे फ़ैसले हों तो मुस्तकबल समर जाता है, बेहतर नतायज आना शुरू हो जाते हैं। और अगर फ़ैसले वहाँ से बुरे आना शुरू हो जाएं, तो उसके असरात पूरी कौम और पूरी मुल्लत पर आते हैं और उसका अजाब सबको भुगतना पड़ता है। ये इस दुनिया में इंसानी माशरे के हवाले से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बनाया हुआ एक कानून और इंसानी माशरे की तारीख इसी बात की गवाही दे रही है। घर के सरबराह में ख़राबी पैदा हो जाए तो उसके असरात यकीनन पूरे घर पर नज़र आते हैं। इदारे के सरबराह में ख़राबी पैदा हो जाए तो पूरा का पूरा इदारा उससे मुतासिर हुए बग़ैर रह नहीं सकता। इलाके का सरबराह अगर ग़लत फ़ैसले करने लगे तो पूरा इलाका उसके गलत फ़ैसलों की नज़र हो जाता है। यही सूरत हाल कौम और मिल्लत के सरबराहों और ज़िम्मेदारान का है। यही वजह है कि जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को जो मिशन दिया गया था वो ये था कि जाओ फिरौन की तरफ और उसे जाके ख़बरदार करो और उससे कहो फ़कुल हल लका इला अन तज़क्का, उससे कहो ए फिरौन, ए बादशाह वक्त, क्या आपके लिए मुमकिन है क्या पाकिजगी का और अच्छाई का रास्ता इख्तियार कर सकें, और अगर आपकी नीयत हो कि आप भलाई का, अच्छाई का, बेहतरी का रास्ता इख्तियार करना चाहते हैं तो मैं फिर तुम्हारी रहनुमाई करता हूँ। वह अहदिया का इला रब्बी का फतख्शा, मैं तुम्हारी रहनुमाई करता हूँ कि तुम अपने रब के हवाले से अच्छे तरीके से जान लो कि वो तुम्हारे अच्छे बुरे आमाल को ना सिर्फ जानता है बल्कि वो उसका हिसाब किताब लेगा। और जब तुम्हें अपने रब का तसव्वुर मिल जाए और तुम्हारा ईमान, तुम्हारा यकीन रब के बारे में बिल्कुल वाज़े और दुरुस्त हो जाए तो यकीनन तुम उस पकड़ की डर से गलत काम से अपने आप को बचा लोगे, गलत फ़ैसले करने से अपने आप को बाज रखोगे। इसलिए फ़कुल ए मूसा, इनसे कहो फिरौन से जाके हल लक इला अन तज़क्का, क्या तुम सही रास्ते पर चलने के लिए तैयार हो, पाकिजगी के रास्ते को इख्तियार करने के लिए तैयार हो, अगर तैयार हो तो वहदियक इला रब्बी का फतख्शा, मैं तुम्हें तुम्हारे रब की तरफ रहनुमाई अता करता हूँ ताकि तुम उसके अजाब से बच सको, ताकि तुम उसकी पकड़ से महफूज हो सको। और रब के तसव्वुर को पुख्ता बनाने के लिए, उस यकीन को कन्फर्म करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने नबी मूसा अलैहिस्सलाम को असा का मौजज़ा अता किया और हाथ के चमकदार होने का मौजज़ा अता किया। फ़अराहुल आयतल कुबरा, मूसा अलैहिस्सलाम जाते हैं फिरौन के पास, सरबराहे ममलकत के पास, और उसे जाकर अल्लाह का रास्ता बताते हैं, इस कायनात के मालिक और खालिक का रास्ता बताते हैं, और अपनी बात को सही साबित करने के लिए, दुरुस्त साबित करने के लिए कि मैं अल्लाह का नबी हूँ और हम सब का पालने वाला, बनाने वाला, तख्लीक करने वाला एक रब है जिसका नाम अल्लाह है, और वो तुम्हारे आमाल से बाखबर है, तुम्हारे आमाल की बुनियाद पर सज़ा जज़ा का फ़ैसला करने वाला है, ये बात सही तरीके से उसके दिल में डालने के लिए मौजज़ात मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें दिखाए। लेकिन जिस तरह हर दौर में रहा है आजकल भी वैसा ही हो रहा है, आइंदा भी ऐसा ही होता रहेगा कि जो भी मुतकब्बिर शख्स, मगरूर शख्स दौलत, माल और कुव्वत के नशे में मुब्तला शख्स हक की बात को देखता है, जानता है, लेकिन देखने जानने के बावजूद भी उसका इनकार करता है। फिरौन ने बिल्कुल ऐसा ही किया।
फकज़्ज़बा वअसा, फिरौन ने मूसा अलैहिस्सलाम की बात को झुठला दिया और कहा कि हम नहीं मानते कि रब है जो इस कायनात के निज़ाम को चला रहा है, हम नहीं मानते कि हम सब मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे, हम नहीं मानते कि मरने के बाद दोबारा हिसाब किताब होगा, हम इसको तस्लीम करने से इनकार करते हैं। फकज़्ज़बा, फिरौन ने इनकार कर दिया। वअसा, और नाफरमानी के रास्ते पर चलता रहा, न सिर्फ नाफरमानी के रास्ते पर चलता रहा बल्कि हक की बात सुनने के बाद, नबी के फरमान को सुनने के बाद वो मजीद नाफरमानी में आगे बढ़ने लगा। सुम्मा अदबारा यसआ, उसने भाग दौड़ करना शुरू कर दी, मुख्तलिफ चालबाजियां अख्तियार करना शुरू कर दी, साजिशें करना शुरू कर दी जनाब मूसा अलैहिस्सलाम और मूसा की कौम के खिलाफ, ताकि हक की आवाज़ को दबाया जा सके, ताकि जो सच्ची बात कही जा रही है उसका इनकार करने का कोई ना कोई जरिया तलाश किया जा सके। उसने फिर वो सारी कार्रवाइयाँ करना शुरू कर दी जो हर ज़माने का फिरौन किसी न किसी तरीके से किया करता है। फहशरा फनादा, उसने ढंडोरा पीटना शुरू कर दिया, चारों तरफ आवाज़ लगाना शुरू कर दी और लोगों को जमा करना शुरू कर दिया, अपने हिमायतियों को, अपने मददगारों को जमा करना शुरू कर दिया, जिन हिमायतियों में अवाम भी थे, जादूगर भी थे, उलमा और स्कॉलर्स भी थे, वुज़रा और मुशीरीन भी थे, ये सारे दानिश्वर, वुज़रा, मशवरा देने वाले मुशीर, साहिर, जो भी मददगार हो सकते थे फिरौन के, फिरौन ने उन तमाम मददगारों को जमा करना शुरू कर दिया। फहशरा फनादा, उसने जमा करना शुरू कर दिया। फ़क़ाल अना रब्बुकुमुल आला, जब उसके मददगार जमा हो गए तो फिरौन ने ऐलान कर दिया कि मैं हूँ तुम्हारा परवरिश करने वाला, मैं हूँ तुम्हारा रब, और आम सा रब नहीं बल्कि मैं ही रब आला हूँ, सबसे बड़ा रब, तुम्हारी रिस्क, तुम्हारी मौत, तुम्हारी ज़िंदगी, तुम्हारे जीने, तुम्हारे मरने, तुम्हारी खुशहाली, तुम्हारी बदहाली का फ़ैसला मैं करने वाला हूँ। फिरौन ने यह नारा लगा दिया। फ़अख़ज़हुल्लाहु नकाल आख़िरति वल ऊला, फिरौन ने जब अपनी फिरौनियत का, तकब्बुर का ऐलान किया और कहा कि मैं तुम्हें पालता हूँ और मैं तुम्हारे भले का फ़ैसला और बुराई का फ़ैसला करता हूँ, सब कुछ मेरे इख्तियार में है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसे दुनिया और आखिरत के अज़ाब में मुब्तला कर दिया, दुनिया में इबरत का निशान बना दिया, तमाम तर मालो असबाब और जाहो जलाल के साथ समंदर में गर्क कर दिया उसको, और क़यामत तक उसकी लाश को महफूज करके दुनिया वालों के लिए इबरत बना दिया, और क़यामत के बाद जो अजाब उसे मिलने वाला है उसको दुनिया में कोई शख्स बयान नहीं कर सकता और उसका कोई तसव्वुर भी नहीं ला सकता कि वह अजाब किस नौइयत का होगा। इन्ना फी ज़ालिका लइबरतन लिमन यख्शा, यह है पते की बात। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि हम आपको मूसा और फिरौन का किस्सा नहीं सुना रहे बल्कि इस किस्से में दर हकीकत उस शख्स के लिए, उस कौम के लिए इबरत है जो भी अल्लाह की खशियत रखने वाले हैं, जो भी अल्लाह का इख्तदार जानते हैं, अल्लाह की हैसियत को मानते हैं, अल्लाह की कुव्वत को तस्लीम करते हैं, जिनका ईमान है अल्लाह पर कि वो कायनात के निज़ाम को चलाता है, कायनात के निज़ाम को बढ़ाता है, इस मूसा और फिरौन के हिस्से में उन सब के लिए इबरत है, उन सब के लिए संभलने का मौका है। इबरत कहते ही उस वाक़े को की नस्बत से कहते हैं कि जिसमें कोई शख्स कोई वाक़या पढ़े और उसके किरदार में जो अच्छे किरदार हैं उनको अपनाने की कोशिश करें और जो गलत किरदार हैं उनसे अपने आप को बाज रखने की कोशिश करें, बाज रखने की कोशिश करें।